अगर आप बंदर की आवाज निकाल लेते हैं तो दिल्ली विधानसभा में आपकी सरकारी नौकरी पक्की है, क्योंकि दिल्ली सरकार लंगूर की आवाज निकालने वालों की भर्ती कर रही है, जिसके लिए पीडब्ल्यूडी ने बाकायदा टेंडर भी पास कर दिया है। असल में माजरा ये है कि दिल्ली विधानसभा में अक्सरियत बंदर दिखाई देते हैं जो कि बहुत ज्यादा तोड़फोड़ और आतंक मचाते हैं, और उन्हीं से निपटने के लिए ऐसे लोगों की तैनाती की जा रही है जो कि बंदरों की आवाज निकालकर उनको भगा सके। और बड़े अफसरों ने तो यहाँ तक भी कहा है कि आप बंदर भगाने के लिए अपने साथ बंदर भी ला सकते हैं। तो ये वीडियो भेज दीजिए अपने बेरोजगार दोस्तों को और उनका भला कर दीजिए।